Friends, today once again I am going to start class 11 business study, and first chapter. This topic is business risk from first chapter of nature and purpose of business. So student, in previous video lecture we are reading a lot of things. So here today I am with topic business risk, and business risk refer to probability of losses or inadequate profit due to uncertainty or unexpected event which are beyond control. Listen, business रिस्क, बिजनेस में बहुत ही टाइप्स के रिस्क होते हैं जो बिजनेस को कहीं ना कहीं से इसीलिए बोला जाता है कि बिजनेस क्या होता है, बिजनेस में बहुत ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व होता है। तो यहाँ पे जो डिफिनीशन दी गई है कि बिजनेस इज रेफर टू प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉसेस और इनएडिक्वेट प्रॉफिट, लॉसेस और इनएडिक्वेट प्रॉफिट ड्यू टू अनसर्टेनिटी और अनएक्सपेक्टेड इवेंट विच आर बियॉन्ड कंट्रोल। इट मीन्स बिजनेस रिस्क में वो सारे रिस्क आते हैं, चाहे वो लॉस का रिस्क हो या इनएडिक्वेट प्रॉफिट का रिस्क हो, जो किसी अनसर्टेनिटीज की वजह से या अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से अराइज होते हैं और जो बिजनेस के कंट्रोल से क्या होते हैं, बाहर होते हैं। इसका मतलब क्या, इन लॉसेस बिजनेस को या तो लॉस हो सकती है या तो बिजनेस को इनएडिक्वेट प्रॉफिट हो सकती है। Here, inadequate profit means the profit which is similar types of business organization earn. It means अगर कोई बिजनेस है और उसकी जो कैपिटल है सेम टाइप के बिजनेस इंडस्ट्रीज और उतनी कैपिटल वाली कोई दूसरी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, तो जो प्रॉफिट वो बिजनेस कमा रही है, यानी उस टाइप के इंडस्ट्रीज, उस टाइप के बिजनेस नॉर्मली उतना प्रॉफिट कमाते हैं। जैसे मान लो अगर कोई एक क्लॉथ की फैक्ट्री है, ठीक, अब उसकी इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ की है, सेम क्लॉथ की फैक्ट्री एक और उसकी भी इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ की है, यानी कि 2-3 कंपनियां हैं, तो सिमिलरली वो सब नॉर्मल 10% अपने कैपिटल का प्रॉफिट अर्न करते हैं। अगर कोई बिजनेस 10% से कम अर्निंग करता है, यानी नॉर्मल प्रॉफिट से जितना कम अर्न करता है, वही क्या होती है, इनएडिक्वेट प्रॉफिट होती है, या बिजनेस टोटली लॉस में चल जाए, तो वही क्या है, लॉसेस आर इनएडिक्वेट प्रॉफिट ड्यू टू अनसर्टेनिटी। और वो किस वजह से, जो कि सर्टेन नहीं है या किसी अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से, जो बिजनेस ने सोचा नहीं था, वो वैसे काम की वजह से, अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से, और ये बिजनेस ने सोचा नहीं था, तो उसके कंट्रोल से क्या होता है, बाहर होता है, तो उसे ही बिजनेस रिस्क बोलते हैं। यानी क्या, बिजनेस को लॉसेस और इनएडिक्वेट प्रॉफिट ड्यू टू अनसर्टेनिटीज और अनएक्सपेक्टेड इवेंट विच इज बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ बिजनेस, दैट इज नोन एज बिजनेस रिस्क। अब देखिए आप नेचर ऑफ बिजनेस रिस्क, बिजनेस रिस्क के नेचर कैसे कैसे होते हैं। तो फर्स्ट है बिजनेस रिस्क अराइजेस टू अनसर्टेनिटी, मीन्स बिजनेस के जो रिस्क हैं, business risk arise due to uncertainties. It means it is not certain that the business risk when arise. It means sometimes we can see, we are recently seen that there are due to COVID-19 and lockdown, there are various business organizations, means the whole country and whole world are affected. So means sometimes government policy, customers taste, means customer preference, these are uncertainties which is beyond the control of business, so business have risk. Now risk is an essential part of every business. अब देखो, तो यहाँ पे हमने देखा कि अनसर्टेनिटी की वजह से बिजनेस क्या होती है, कि बंद हो सकती है, रुक सकती है, बिजनेस को प्रॉफिट की कमी हो सकती है। यहाँ पे बोल रहा है रिस्क इज एन इसेंशियल पार्ट ऑफ एवरी बिजनेस, मीन्स रिस्क इज एन इसेंशियल पार्ट ऑफ ए बिजनेस, मीन्स बिजनेस कर रहे हैं तो रिस्क होना ही होना है, और ये रिस्क जो होता है हर एक बिजनेस में इन्वॉल्व होता है। इसको कोई भी बिजनेस क्या कर सकती है, एनी बिजनेस कैन नॉट बी अवॉइड द बिजनेस रिस्क, मीन्स कैन नॉट एलिमिनेट द बिजनेस रिस्क, बट ही कैन रिड्यूस द रिस्क,
रिड्यूस द रिस्क। यानी कोई भी बिजनेस क्या कर सकती है, रिस्क एक इसेंशियल पार्ट है, यानी बिजनेस है तो रिस्क होगा, रिस्क को एकदम से किनारे नहीं किया जा सकता, हाँ उसको कुछ कम किया जा सकता है। नाउ डिग्री ऑफ रिस्क डिपेंड अपॉन द नेचर एंड साइज ऑफ बिजनेस। डिग्री ऑफ रिस्क depend upon the nature and size. It means if a business organization doing the business of cosmetic goods, then he involve more and more risk, because it is beyond the control of business that when the mood of customer is going to be checked. But if he have standardized goods, then they have less risk. Same as if a business is involved with huge capital resource, in such situation the business have more risk in place of if a business organization have less capital. मीन्स अगर एक एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर कोई मल्टीनेशनल कंपनी है तो उस मल्टीनेशनल कंपनी में अगर करोड़ों की कैपिटल लगी हुई है तो इसका मतलब उस कंपनी को कहीं ना कहीं क्या है, ज़्यादा लॉस होने के चांसेस हैं, लेकिन उसको रिस्क भी ज़्यादा है। लेकिन वहीं अगर कोई चाय की शॉप है तो उस चाय के शॉप पर कितना रिस्क इन्वॉल्व होगा, यानी कि बिजनेस के साइज और नेचर ये भी इसको रिस्क को डिपेंड करता है। Now profit is the related reward of bearing the risk. Means profit of business organization is called it is says that if no business can get profit without taking risk. Means where there is no risk there is no gain. मीन्स जहाँ पर बिजनेस में रिस्क नहीं उठाएगा, अगर बिजनेस में वो प्रॉफिट नहीं कमा सकता, प्रॉफिट जो होता है वो बिजनेस का क्या होता है, रिवार्ड होता है रिस्क उठाने का। सो थैंक यू। नेक्स्ट दिस इज योर नेक्स्ट टॉपिक, causes of business risk. There are common risks are the common risks are there are four risks I have written. First natural causes, second human causes, third economic and physical risk. Listen, natural causes. Natural causes is an independent phenomenon and human beings have no control over it, flood, earthquake etc. So listen, होता क्या है, जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन भी कहीं ये हमारे नेचर जो हमारी नेचर है इस नेचर में ही स्टैब्लिश है। तो नेचर में जो कुछ भी इंसिडेंट होगा वो सारे एक्सीडेंट का जो भी इफेक्ट पड़ेगा वो हमारे बिजनेस पे भी पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि फ्लड, अब ये भी क्या है, ये फ्लड आना हमारे जो नेचर में है ये हमारे कंट्रोल से क्या है, बाहर है। तो इसका मतलब क्या, अर्थक्वेक आना ये भी कंट्रोल से बाहर है, ये भी एक तरह का क्या है, बिजनेस के लिए रिस्क है जिसको बिजनेस क्या कर सकती है, अवॉइड नहीं कर सकती है। तो जब बिजनेस इसको अवॉइड नहीं कर सकती तो इसलिए इसको नेचुरल कॉजेज में रखा गया है। इट मीन्स ये जो भी फिनोमेन है जो कि ह्यूमन बीइंग्स के द्वारा, जिसका ह्यूमन बीइंग्स पे कोई कंट्रोल नहीं है, तो इसका मतलब क्या कि बिजनेस जो है नेचुरल कॉजेज की वजह से भी अफेक्टेड होता है और इस वजह से नेचर कॉजेज भी बिजनेस का रिस्क होते हैं। सेकेंड है ह्यूमन कॉजेज। ह्यूमन कॉजेज आर रिलेटेड टू अ चांस ऑफ लॉस ड्यू टू ह्यूमन बीइंग्स और एम्प्लॉय ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। Dishonesty of employee of the organization can bring heavy losses for business. That is, employee may leak a business secret to competitor and may mishandle the machineries and resources, which can also bring heavy losses. Now listen, it is the most important risk to the business for a business. It means, मान लो होता क्या है, एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो कई वर्कर हैं, वर्कर्स काम कर रहे हैं बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक, वो वर्कर बिजनेस को अच्छे से चलाते हैं, लेकिन जो बिजनेस का मालिक है वो कहीं से आया और झल्लाए हुए क्या करा, बिजनेस आया, वर्कर को देखा, वर्कर को बोल दिया, डांट दिया, वर्कर को गुस्सा आ गया। अब वर्कर क्या करेगा, मालिक से झगड़ा तो करने जाएगा नहीं। अब वो सोचेगा, अगर वो कहीं ना कहीं अगर ओनर जो है बिजनेस से सेटिस्फाई नहीं है, वो वर्कर जो है ओनर से सेटिस्फाई नहीं है, तो वो ओनर से तो झगड़ा कर नहीं सकता।
ऐसे सिचुएशन में अगर वो क्या करेगा, अपने वर्क को बिल्कुल ही केयरलेसनेस के साथ करना स्टार्ट कर देगा, तो उसका इफेक्ट किसके ऊपर जाएगा, बिजनेस के ऊपर। यानी बिजनेस को एक तरह से ये भी रिस्क होता है। या डिसऑनेस्टी ऑफ एम्प्लॉय, dishonesty of a employee is also affect the business, and it is also a human causes which create a risk for a business. It means if an employee have a secret knowledge of business and he give such knowledge to other competitor, it may create a huge loss for a business organization. तो ये भी क्या है, एक तरह का, यानी क्या, अगर किसी इंफॉर्मेशन को रखा हुआ है और बिजनेस का एम्प्लॉय है, वो एम्प्लॉय क्या करता है, कंपटीटर को वो नॉलेज दे देता है, तो इसके वजह से भी क्या होगा, बिजनेस को लॉस होता है। तो ह्यूमन कॉजेज में वो कॉजेज आते हैं जो ह्यूमन बीइंग के द्वारा क्रिएट होते हैं। जैसे वर्कर है, वर्कर काम कर रहा है, घर जा रहा है, पता चला शाम को कुछ गुड्स क्या किया, बिजनेस से बिना बताए लेके चला गया, यानी थेफ्ट, ह्यूमन थेफ्ट आ गई। सीक्रेट जो भी सीक्रेसी थी बिजनेस की, वो कंपटीटर्स के साथ बता दिया। ठीक, तो ये सारी चीजें ये क्या होते हैं, ह्यूमन कॉजेज में आते हैं। फोर्थ वन, इकोनॉमिक कॉजेज। इकोनॉमिक कॉजेज, इट इज आल्सो ए इंपॉर्टेंट कॉजेज हियर। Economic causes is related due to the change in market condition. There can be change in fashion, taste, preference, and demand of customers. It means economic causes also affect the business organization. It is also for risk of business. Now we can also take the example during the lockdown period nowadays, which is going on. So the peoples cannot make more expense from his own pocket. Means the taste and preference of customers also be bounded. इस समय जो कंडीशन है, इस कंडीशन में इकोनॉमिक कॉजेज का एक अच्छा एग्जांपल हम ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए प्रेजेंट टाइम में मनी जो है, इकोनॉमिक कस्टमर्स की जो है वो कमजोर है थोड़ी। तो ऐसे सिचुएशन में जो अमाउंट्स है, वो अमाउंट क्या करेगा, अपने टेस्ट और प्रेफरेंस को चेंज करके करेगा। जैसे मान लो पहले हम कहीं कॉफी पीते थे, मान लो पहले कॉफी पीते थे, अब क्या करेंगे, कॉफी के जगह चाय से काम चला लेंगे। पहले इंसान सुबह शाम जो भी मतलब उसके अनर्गल खर्चे थे, जो भी फालतू खर्चे थे, उसको उन फालतू खर्चों को क्या करेगा, रिड्यूस कर लेगा, कम कर लेगा। यानी क्या, इकोनॉमिक कॉजेज आल्सो इफेक्ट द बिजनेस। मीन्स पहले पैसा रहता था तो इंसान अपने हिसाब से खर्च करता था। नाउ डेज अगर उसके पास लिमिटेड रिसोर्स है, लिमिटेड इकोनॉमिक है, तो वो अपने अमाउंट को भी उसी हिसाब से खर्च करेगा। तो हियर इट इज इकोनॉमिक कॉजेज, और इसको हम लोग अच्छे से समझ सकते हैं कि इकोनॉमिक कॉजेज भी बिजनेस को अफेक्ट करता है। जब लोगों के पास पैसा ज्यादा होगा तो वो ज्यादा कंजम्पशन करेंगे, ज्यादा एक्सपेंस करेंगे, और बिजनेस के पास पैसा भी ज्यादा आएगा, और इकोनॉमिक कमजोर होगी, उनके पास मनी कम होगा तो वो खर्च भी कम करेंगे। नाउ फिजिकल रिस्क, all causes which result in damage of assets are considered as physical causes. Listen, all causes which result in damage of assets means assets are considered as physical causes. It means we can also see that in a business organization, if there are a lot of plant and machinery, due to physical damage of machinery, the business may stop their producing of goods. तो मतलब क्या, मान लो क्या कह रहा है कि जो भी डैमेज होते हैं एसेट्स के, और एसेट के डैमेज की वजह से जो अफेक्ट पड़ता है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन पे, वो फिजिकल रिस्क होते हैं। जैसे कि मान लो क्या है, अगर मशीनरी बहुत ज्यादा लगी हुई है, 3-4 मशीनरी पे काम चल रहा है, बिजनेस में प्रोडक्शन हो रहे हैं, पता चला उसमें से कोई एक मशीनरी बिगड़ गई, वो मशीनरी बिगड़ गई, जैसे बॉयलर का फट जाना, ठीक, और टेक्नोलॉजी का चेंज हो जाना, नए टेक्नोलॉजी के साथ हम पुराने टेक्नोलॉजी से प्रोडक्शन कर रहे थे, अब नई टेक्नोलॉजी आ गई, तो वो भी क्या करती है, बिजनेस को अफेक्ट करती है। ये भी फिजिकल रिस्क होते हैं, और ऐसे रिस्क में ये कंट्रोल से बाहर होता है। जैसे क्या, मशीनें चल रही हैं, मशीन कब बिगड़ जाएगी किसी को पता नहीं होता, तो ये भी क्या, एक तरह का रिस्क होता है। ये हमारे थे 4 रिस्क, कॉजेज ऑफ बिजनेस रिस्क। सो नाउ आई थिंक यू कैन
take a screenshot and note it down on paper.